ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਤਿੰਨ ਜੋ ਲੜ ਲੈ ਲਓ ਮੇਰੇ ਬੱਚਾ ਦੇ ਨਾਲ ਨੂੰ ਬੱਸ ਛੋਟੇ ਮੇਟੇ ਦਾ ਬੂਆ ਕੋਲ ਗਿਆ ਆਕੇ ਫਿਰ ਉਹ ਵੀ ਨੱਪਰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਿਕਲੀਆਂ ਚ ਨਿਕਲ ਗਏ ਸਾਰੇ ਜਣ ਕਲੀ ਦੇ ਸਾਰੇ 12 ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਲਵਾਨ ਲੱਗੇ ਕਾਢੀ ਵੀ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਸੱਤ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਪੋਤੀ ਜੀ ਜੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਪਰ 12 ਬਾਰਾਂ ਦੁਆਰਗੋਦ

है घर में से अभी कोई एक घर में से इन्वॉल्व है बंदा उनमें से कोई तो परिवार वाले से हमने बात करने की कोशिश की हाँ परिवार वाले परिवार वाले जी उन्होंने बोला कि भी अभी हमें पुलिस प्रशासन ने मना किया कि हम कुछ भी ना बोले हम तब तीस करें तो बोलेंगे और... जी मना किया हम क्यों मना करेंगे ठीक है तो जी? वी कैनोट अ थर्ड डिग्री टॉर्चर टू एवरीबडी एक मेंटली चैलेंज तो लेडी है उसमें तो उसकी बुआ है जो लड़के की जी? तो वी ऑल्सो उसने कर दिया उसको जार भी ना हो रात को कर दिया और कुछ सुबह याद भी ना हो क्योंकि इतनी मेंटल है वो ओके तो उसी के चक्कर में वो बाकी पांच बच रहे हैं वी वुड हैव हैपीली इंटेरोगेटेड ईच एंड एवरी वन इंक्लूडिंग फादर मदर सबको इंटेरोगेट कर देते हम ओके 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 तो, तो असर, उसके हाँ, में कोई निर्दोष बंदे को ना कोई पीट पटाई हो जाए जी जी बिल्कुल ओके तो, जी, बिल्ण बिल्ण तो, तो लड़की मिल गई है हाँ जी तो बस दैट इज दी ओनलीस ओके तो इन्होंने कम्प्लेट वापस भी ले ली अपनी नहीं कुछ कम्पलेट वापस नहीं दी अभी अच्छा कंप्लेंट वापस नहीं ली है इन्होंने नहीं लीजिए ले लेंगे वो तो अच्छा। लेंगे ही वो तो बोल रहे हैं ले, हमने वापस लेनी है मतलब okay. लड़की मिल गई नोट टू गेट दिस डू नॉट टू इट तो अभी तक फिर उन्होंने वापस क्यों नहीं ली क्योंकि बोलना भी नहीं चाह रहे हैं और आगे भी तो नहीं, नहीं आना तो, चाह, वो चाह तो रहे वो तो आप उनको पूछो ना क्यों नहीं लीजिए वापस फॉर द रीजन बेस्ट नोन टू देम वो तो वो बताएंगे ओके अच्छा सर एक केस जी जी केस लड़की मिल गई है दोषी उन पागो में से एक है फैमिली मैटर है दादा दादी है जी एक बुआ है लड़के की एक चाचा चाची है ठीक है तो उनको जो सभ्य तरीके से हम पूछ सकते थे वो पूछ लिया नोबडी इज कमिंग आउट ठीक है ओके तो उन्हीं से एक बंदा अभी लड़की मिल गई है जी जी तो परिवार वाले इन्वॉल्व है तो थोड़ा सा वो एक रोड ब्लॉक आ गया हेलो हाँ जी नमस्कार सर मैं एस एंजे न्यूज एंकर आपकी बात कर रही हूँ जो सात महीने की बच्ची जो है गायब हो गई थी लापता हो गई थी कौन था इसके पीछे तो परिवार वाले ऐसी तो हमने बात करने की कोशिश हाँ परिवार वाले परिवार वाले जी उन्होंने बोला की अभी हमें पुलिस प्रशासन ने मना किया कि हम कुछ भी ना बोले हम तब्क कर रहे मना करेंगे गिल्ती पर्सन इज लाइंग अमंग देम ठीक है तो वी कैन नॉट गिव अ थर्ड डिग्री टॉर्चर टू एक मेंटली चैलेंज लेडी है उसमें तो उसकी बुआ है जो लड़के की तो वी ऑल्सोडी उसने कर दिया और उसको याद भी ना हो रात को कर दिया और कुछ सुबह याद भी ना हो क्योंकि इतनी मेंटल है वो ओके तो उसी के चक्कर में वो बाकी पांच बच रहे हैं वी वुड हैव वुगेटेड ईच एंड एवरी मंथ ओके इंक्लूडिंग द फादर मदर सबको इनटायर रिकॉर्ड कर देते हम ओके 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 तो सर उसके चक्कर में कोई निर्दोष बंदे को ना कोई पीट पटाई हो जाए जी जी बिल्कुल ओके तो उससे क्या लड़की मिल गई है हाँ जी तो बस दैट इज दी ओनली सुलेस ओके तो इन्होंने कंप्लेंट वापस भी ले ली अपनी नहीं कुछ कंप्लेन वापस नहीं दी अभी अच्छा कंप्लेंट वापस नहीं ली है इन्होंने नहीं लीजिए अभी ले लेंगे वो तो अच्छा। लेंगे ही वो तो बोल रहे हैं ले हमने वापस लेनी है मतलब okay. लड़की मिल गई वी वांट टू गेट दिस डू नॉट वांट टू इट तो अभी तक फिर उन्होंने वापस क्यों नहीं ली क्योंकि बोलना भी नहीं चाह रहे हैं और आगे भी तो नहीं, नहीं आना तो, चाह रहे वो तो आप उनको पूछो ना क्यूँ नहीं लीजिए वापस फॉर द रीजन बेस्ट नोन टू वो तो वो बताएंगे ओके अच्छा सर एक केस जी जी केस केस लड़की मिल गई है जी। दोषी उन पांचों में से एक है फैमिली मैटर है कोई दादा दादी है जी। एक बुआ है लड़के की एक चाचा चाची है ठीक है तो उनको जो के तरीके से हम पूछ सकते थे वो पूछ लिया नो बडी इज कमिंग आउट ठीक है ओके। तो उन्हीं से एक बंदा अभी लड़की मिल गई है जी जी तो परिवार वाले इन्वॉल्व है तो थोड़ा सा वो एक रोड ब्लॉक आ गया